નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો પ્રથમ પૂજ્ય શ્રી મહાગણપતિજીનું નામ લઈને આજે આપણે હિન્દીના પ્રશ્નપત્ર ત્રણ જેનો વિભાગ એ છે એની શરૂઆત કરીશું નિમ્નલિખિત પ્રશ્નો કે નીચે દઈએ ગયે વિકલ્પો મેં સે સહી વિકલ્પ ચુન કર ઉત્તર લીખીએ કિસકે બઢને પર જીવન ભક્તિ કમ હો જાતી હૈ તો દ્રવ્ય ભક્તિ अलबम भेजने पर कितने रुपए मिले पांच सौ गाँव में राशन वितरण का काम कौन करता है सहकारी मंडली सही विकल्प चुनकर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए चोरी पाठ के लेखक यशपाल जैन है बिस्मिल धर्म विरोध वस्तु का स्वीकार नहीं करते हैं ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित किया जा सकता है तार पी आग निम्नलिखित वाक्यों में से सही वाक्यांश चुनकर वाक्य फिर से लिखिए लेखक सबसे बड़ा काम जीवन जीने को मानते हैं कुलकर्णी ने साक्षात्कार में कहा कि हमें कहीं से तो शुरुआत करनी होगी नौ हिरण सवक को पाना कालिदास के लिए संवेदना का प्रश्न था त्यारक्य एक -एक प्रश्न एम लेखक को किस बात की खतब है लेखक को खतब इस बात का है कि जब वे किसी से मित्रता कर लेते हैं तो उसे सहृदय पाकर वे पूछ लेते हैं कि हमारा देश उन्नति क्यों नहीं कर रहा है अगियरवा प्रश्न प्रेमचंद जी ने बुढ़ापे को क्या कहा है उत्तर छे प्रेमचंद जी ने कहा है कि बुढापा रोग का अंतिम समय है और बुढ़ापा बहुधा बचपन का पुनरागमन है त्यारछे निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दो तीन वाक्यों में लिखिए इमा प्रश्न है रोग को परंपरागत डाकू रानी क्यों कहा गया है धावा बोलकर किसी भी कीमत पर दूसरे का माल असबाब लूट लेना इसमें उसे कोई बुराई नजर नहीं आती अप्राप्य वस्तु को पाने की तीव्र इच्छा का नाम रोग है इस स्थिति में भी मनुष्य एन केन प्रकारेण वांछित वस्तु पा लेने का दुर्गम प्रयास करता है और उसमें भलाई बुराई का विवेक नहीं रह जाता है इस तरह किसी डाकू और तृष्णा में कोई अंतर नहीं होता इसलिए तृष्णा को परंपरागत डाकू रानी कहा गया है એનાને એના અથવામાં બીજો જ આ પ્રશ્ન પૂછેલો છે કે સાદી રામ કા ઋણ ઉતરને કી બજાય દુગુના ક્યો હો ગયા પંડિત સાદીરામ કી કર્જમુક્તિ કે લીએ અલબમ બનવા કર લાલા સદાનંદને મારવાડી સેટ કો બીકવા દીયા ઇન પૈસો સે પંડિત સાદીરામને લાલા સદાનંદ કાજ ઉતાર દિયા પંડિત जब पंडित शादी राम ने जाना कि एल्बम मारवाड़ी सेठ के बजाय लाला सदानंद ने खरीदा है तब वे समझ गए कि पहले का कर्ज तो अदा नहीं हुआ और इस एल्बम के लिए दिए गए पैसों के रुपये में कर्ज बढ़कर दुगुना हो गया त्यार पछी प्रश्न નિમ્નલિખિત પ્રશ્ન કા ઉત્તર ચાર પાંચ વાક્ય મેં લીખીએ એમાં પહેલો તેરમો પ્રશ્ન એટલે કે એમાં અથવામાં બે આપેલા છે કોઈ પણ એક લખવાનો હોય રચના એકાંકી દ્વારા રઘુવીર ચૌધરી ક્યાં શીખ દેતે હૈ વિસ્તારસે લીખીએ એનો ઉત્તર છે આજકલ વિરોધ કરવા કે નામ પર લોકો મેં તોડફોડ કરે ઓર સંપત્તિ કા નુકસાન કરવા કી પ્રવૃત્તિ बढ़ती जा रही है जो गलत है तोड़फोड़ से हम अपना और राष्ट्र का ही नुकसान करते हैं इस प्रवृत्ति पर रोक लगाने की आवश्यकता है हमें कोई भी आंदोलन शांतिपूर्ण ढंग से चलाना चाहिए और उसके परिणाम की प्रतीक्षा करनी चाहिए इस एकांकी से यही संदेश मिलता है इना अथवा प्रश्न छे कि बिंदु के प्रति सहानुभूति पर मालती ने क्या किया दो पहर बीत बीती और शाम होने को आई पर बिंदु अब तक नहीं लौटा यह सोचकर मालती को चिंता होने लगी बेचारा भूखा प्यासा जाने कहाँ भटक रहा होगा उसके मन में बिंदु के प्रति सहानुभूति जगाई उसने कमरे से बाहर आकर देखा बगीचे में चक्कर लगाया कि कहीं पेड़ के नीचे पड़ा सो न रहा हो फिर वह अपने आप को कोसने लगी कि उसने छोटी सी बात को इतना मूल क्यों दिया तभी उसे कुंदन से पता चला कि बिंदु नदी वाली कोठरी में पड़ा है सुनते ही वह तुरंत जाकर वहाँ से बिंदु को उठाकर ले आई वह उसे चौके चौके में ले गई और स्वयं परोसकर उसे भरपेट खाना खिलाया त्यार पी निम्नलिखित कथनों का आशय स्पष्ट कीजिए बेमा थी एक लखवा बे आपेला है तुम लोगों में उदर, उदारता नहीं है प्रस्तुत संदर्भ प्रश्न एक प्रश्न चार उत्तर गद्य से लिया गया है जिसमें लेखक श्री प्रकाश है लेखक को अपना देश उन्नति क्यों नहीं कर रहा है इसके कारण जानने की खतब थी यह प्रश्न लेखक ने एक सं सार प्रसिद्ध वृद्ध से पूछा तो उन्होंने इसका कारण बताते हुए कहा कि तुम लोगों में उदारता नहीं है यहाँ उदारता शब्द का आशय किसी को आगे बढ़ने देने किसी को अपनी योग्यता दिखाने वाले का मौका देने किसी के विकास का मार्ग अवरुद्ध न करने अपनी विशिष्ट विद्या अपने जीते जी दूसरों को दे देना तथा जरूरतमंद को काम सिखाने आदि के बारे में उदारता दृष्टिकोण रखने से है हमारे देश के लोगों में यह उदारता नहीं होती वे दूसरों को आगे नहीं बढ़ने देते स्वयं ही आगे रहना चाहते हैं गुणी नवयु युवकों को अपनी योग्यता दिखाने का अवसर नहीं देते वे अपने विद्या भी किसी को नहीं सिखाते और वह उनके साथ ही खत्म हो जाती है इससे देश और समाज का बड़ा नुकसान होता है और लोगों को उपयुक्त अवसर पाने से वंचित रह जाना पड़ता है अथवा बुढ़ापा बहुधा बचपन का पुनरागमन हुआ करता है कहते हैं कि बचपन का ही एक रूप है वृद्धावस्था में मनुष्य की हरकतें बच्चों जैसी हो जाती है वृद्धावस्था में, में मनुष्य के अंग प्रत्यंग कमजोर हो जाते हैं और उन्हें बच्चों की तरह दूसरों का सहारा लेना पड़ता है दिमाग कमजोर हो जाता है और याददाश्त बच्चों की तरह हो जाती है दांत गिर जाते हैं और मनुष्य का मुंह बच्चों की तरह पोपला हो जाता है बच्चों की तरह वृद्धों को मान अपमान की परवाह नहीं होती जैसे बच्चों की बातों पर ध्यान नहीं दिया जाता उसी प्रकार वृद्धों की बातों पर भी ध्यान नहीं दिया जाता उनकी इच्छा अनिच्छा का भी कोई महत्व नहीं होता वृद्धावस्था और बचपन की अधिकांश बातों में समानता होती है इसलिए कहा जा सकता है कि बुढ़ापा बहुधा बचपन का पुनरागमन हुआ करता है धन्यवाद मित्रों જો મારી આ ચેનલ તમને યોગ્ય લાગે તો મારી આ ચેનલને લાઈક કરજો શેર કરજો અને સબસ્ક્રાઈબ કરજો